नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube प्लेटफॉर्म राजस्थान मौसम में। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में, जिसमें आपको बताएंगे आज रात्रि को राजस्थान में कहां पे बारिश की गतिविधियां होने वाली है। इसके साथ ही आपको बताएंगे 23 जून को राजस्थान के क्षेत्र में कैसा रहेगा मौसम और कहां पे बारिश होने की संभावना है भारतीय मौसम विभाग ने जताई है, उनके बारे में सही और सटीक जानकारी दी जाएगी। तो आप सभी किसान भाइयों से निवेदन रहेगा, वीडियो को अंत तक देखिएगा, लाइक कर दीजिएगा। आपका अपना चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप सभी किसान भाइयों को मैं दिल की गहराई से धन्यवाद देना चाहूँगा, क्योंकि आप सभी के प्यार और सपोर्ट की वजह से आपका अपना चैनल राजस्थान मौसम है वो एक बार फिर से ट्रेंडिंग में आ चुका है। जिस तरह से पिछले साल हमने आपको सूचनाएं दी थी और जिस तरह से मौसम समाचार आपको बताए थे, उसी तरह से इस वर्ष भी हम आपको बताते रहेंगे। सबसे पहले बात करेंगे अभी की लाइव सैटेलाइट तस्वीर की, जिसमें राजस्थान के कई सारे स्थानों पे बारिश की गतिविधियां हो रही हैं और आज रात्रि को भी रुक रुक के बारिश की गतिविधियां होती रहेगी। जैसे कि सुबह के मौसम पूर्वानुमान में और साथ ही दोपहर के मौसम पूर्वानुमान में मैंने आपको बताया था कि आज राजस्थान के कई सारे जिलों में बारिश की गतिविधियां होने वाली हैं। तो जैसलमेर से लेकर बाड़मेर के कई सारे भागों में बारिश की गतिविधियां चालू हो चुकी हैं, जिसमें जैसलमेर शहर और पोखरण के आसपास के क्षेत्र हैं, कुछ जोधपुर के फलोदी बाप के आसपास के क्षेत्र हैं, वही बाड़मेर के गुड़ा मालानी बाड़मेर शहर के आसपास के क्षेत्र हैं और साथ ही कुछ धोरीमना के आसपास के क्षेत्र हैं, आलमसर और साथ ही कुछ चौटन के आसपास के क्षेत्रों में भी आज बारिश की गतिविधियां होने की संभावना रहेगी, जिसमें बाड़मेर शहर और इसके आसपास के क्षेत्रों में अभी बारिश की गतिविधियां हो रही है। वही जालोर के सितलवाना और सांचौर तहसील में भी बारिश की गतिविधियां होने वाली हैं। वही रानीवाड़ा और भीनमाल तहसील में है आज दिन को बारिश की गतिविधियां देखने को मिली थी। रामसिन के आसपास में भी अच्छी खासी बारिश देखने को मिली थी। जालोर शहर के आसपास के क्षेत्रों में भी रुक रुक के बूंदाबांदी अभी हो रही है। वही सिरोही और उदयपुर के भागों में भी आज अच्छी खासी बारिश देखने को मिली थी और आज रात को भी रुक रुक के बारिश की संभावना रहेगी। यानी जैसलमेर, बाड़मेर, जालोर और साथ ही सिरोही, उदयपुर, जोधपुर के भागों में है आज रात्रि को खंड बारिश की संभावना रहेगी, जो कि तेज आंधी तूफान के साथ में रहेगी। अभी मैं सांचौर की बात करूं तो मैं सांचौर का रहने वाला हूं और सांचौर में जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो सांचौर के दक्षिणी भाग सितलवाना में अभी बहुत तेज गति से आंधी तूफान भी चल रहा है। इसके साथ ही उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और चित्तौड़गढ़ के आसपास के भागों में भी बारिश की गतिविधियां आज रात्रि को देखने को मिलने वाली है, जिसमें डूंगरपुर, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ के कुछ भागों में है तेज मूसलाधार बारिश की संभावना रहेगी। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि यहाँ पे बादलों का काफ़ी घना पैच है वो राजस्थान की ओर मूव कर रहा है और राजस्थान के कई सारे भागों में बारिश की गतिविधियां होने वाली है, जिसमें कुशलगढ़ और इसके आसपास के क्षेत्र है, यहाँ पे भारी बारिश जैसी गतिविधियां भी देखने को मिलने वाली है। वही कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़ी के क्षेत्रों में भी आज रात्रि को रुक रुक के बारिश की संभावना बनी रहेगी और कई सारे स्थानों पे है तेज बारिश की संभावना रहेगी। अभी जब हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो भी कोटा, बूंदी और कुछ बारा के भागों में है बारिश की गतिविधियां हो रही हैं। जैसे कि दोपहर के मौसम पूर्वानुमान में हमने आपको बताया था कुछ पूर्वी राजस्थान के भरतपुर संभाग में बारिश की गतिविधियों के बारे में, तो भरतपुर संभाग में भी आज रात्रि को बारिश की संभावना रहेगी और अभी कुछ स्थानों पर है बारिश की गतिविधियां हो रही हैं। वही अजमेर संभाग के अजमेर, नागौर और इसके आसपास के भाग, कुछ भीलवाड़ा के भाग, यहाँ पे भी बारिश की गतिविधियां आज रात्रि को देखने को मिलने वाली है, जो कि खंड बारिश के रूप में रहेगी। नागौर के कुछ भागों में भी रात्रि को 11-12 बजे के आसपास में बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। वही उत्तरी राजस्थान के बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़ और चूरू के ज़्यादातर भागों पे मौसम शुष्क रहेगा, बादलों की आवाजाही देखने को मिल सकती है, लेकिन कुछ स्थानों पे हल्की से मध्यम खंड बारिश की संभावना रहेगी। इसकी ओनली फॉर 5% संभावना बन रही है। यानी गंगानगर, हनुमानगढ़ और साथ ही चूरू के भागों में आज ज़्यादातर क्षेत्रों पे मौसम शुष्क रहेगा, लेकिन कल सुबह के समय 3 बजे के आसपास में है बारिश की गतिविधियां यहाँ पे भी रिकॉर्ड की जा सकती हैं। तो ये था अभी का मौसम का समाचार। अब जानते हैं कल कैसा रहेगा, यानी 23 जून को राजस्थान के क्षेत्र में कैसा रहेगा मौसम। तो साथ ही 23 जून के राजस्थान के मौसम की बात करें तो मौसम विभाग के द्वारा संपूर्ण राजस्थान में मौसम साफ और शुष्क दर्शाया है। जैसे कि आज भी मौसम विभाग ने है यहाँ पे राजस्थान के क्षेत्र में मौसम साफ और शुष्क रहने का अनुमान जताया था, लेकिन मैंने कल ही आपको बता दिया था कि राजस्थान में है वो आज बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी और आज अभी देखने को मिल रही है और दोपहर के बाद में ही मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। वैसे ही कल भी यहाँ पे कुछ स्थानों पर खंड बारिश की संभावना रहेगी, लेकिन आज के मुकाबले कल थोड़ी कम बारिश की संभावना रहेगी, जिसमें जालोर के और साथ ही उदयपुर और सिरोही के कुछ भागों में बारिश की गतिविधियां हो सकती हैं और साथ ही कुछ जैसलमेर से बॉर्डर वाले भाग है यहाँ पे बारिश की गतिविधियां कल हो सकती है। कोटा, बूंदी, बारा के भागों में बारिश की गतिविधियों की संभावना रहेगी। कुछ जयपुर और अलवर, भरतपुर के आसपास के क्षेत्र हैं, यहाँ पे भी कल खंड बारिश की संभावना रहेगी। वही दक्षिणी राजस्थान के उदयपुर और कुछ बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़ के भागों में भी बारिश की गतिविधियां कल होने की संभावना रहेगी। बाकी राजस्थान के क्षेत्रों पर बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम शुष्क रहेगा और विस्तार से इसके बारे में कल सुबह वाला जो हमारा मौसम पूर्वानुमान का वीडियो आएगा उसमें आपको बता दिया जाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।